अगर दोस्तों अपने गुस्से के ऊपर आपको कंट्रोल नहीं है, तो भाई किसी के ऊपर हाथ मत उठाओ, अपने बीबी, गर्लफ्रेंड किसी के ऊपर मत हाथ उठाओ। हाथ अगर आपको इतना ही उठाने का शौक है तो अपने फ़ोन को तोड़ो, क्योंकि दोस्तों अगर आप फ़ोन तोड़ते हो तो इसमें 2 फ़ायदा है। एक तो आपका गुस्सा भी शांत हो गया, प्लस दोस्तों जो आप फ़ोन रिपेयर करने दोगे हम जैसे टेक्नीशियन को, तो हमारा भी दोस्तों 2 पैसा का रोज़गार जो है हो जाएगा। तो इसमें आप भलाई ही कर रहे हो आपका गुस्सा से। तो इसमें जो आपका गुस्सा है वो दोस्तों किसी का भला हो जाएगा। तो ऐसा ही करना है आप लोगों को।